क्या आप जानते हैं कि मानव मस्तिष्क शरीर की सबसे अधिक ऊर्जा खाने वाला अंग है, जो शरीर की ऊर्जा का लगभग 20% तक इस्तेमाल करता है। लेकिन ये सोचने की गलती मत करिएगा कि ये आपके गुम हुए मोजे का रहस्य सुलझाने में अतिरिक्त मेहनत कर रहा है। नहीं, ये न्यूरॉन्स के जटिल नेटवर्क को बनाए रखने में व्यस्त है। और यहाँ एक मजेदार तथ्य है, झींगा का दिल उसके सिर में होता है। इसे कहते हैं दिल दिमाग पर रखना। अरे नहीं, माथे पर रखना। आखिर में एक छींक लगभग 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार से निकलती है, चीते से भी तेज। आपको आशीर्वाद, स्पीड डेमन। कमाल की बात है ना। अधिक मजेदार तथ्यों के लिए बने रहें। तब तक अपने दिमाग को तेज रखें और अपना दिल सही जगह पर रखें।